अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खांसी का कौन सा सिरप किस तरह की खांसी के लिए ज़्यादा बेहतर है। अगर आपको खांसी के साथ बलगम आती है तो आप वो सिरप यूज़ करेंगे जिस पर लिखा हो एक्सपेक्टोरेंट या फॉर प्रोडक्टिव कफ। अगर आपको खुश्क खांसी है तो आप वो सिरप यूज़ करेंगे जिस पर लिखा हुआ हो कफ सिरप। बच्चों की खांसी के लिए आप ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मल्टीपर्पज़ सिरप है। ये नज़ला ज़ुकाम, खांसी और बुखार के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह की मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।